जब कोई व्यक्ति खर्राटे मार रहा हो तो वह उस समय सपने नहीं देख सकता। 2. अगर कोई इंसान आपको कहता है कि उसे सपने नहीं आते तो इसका मतलब वह अपने सपने भूल चुका है। 3. एक औसतन मनुष्य रात में 4 सपने और एक साल में 1460 सपने देखता है। चोर, आपको कभी भी यह याद नहीं रहेगा कि आपका सपना कहां से शुरू हुआ था। 5. आप जागने के बाद अपने आधे सपने और 10 मिनट बाद 90% सपने भूल जाते हैं।